ये है आम जिंदगी और ये है मेंटोस वाली जिंदगी। तुम्हें ये छोटे वाले पेपर प्लेन उड़ाने में बोर नहीं लगता? मुझे तो लगता है, इसलिए मैंने सोचा कुछ बड़ा करने का। फटाक से मैंने 9 बड़े साइज के चार्ट पेपर ले आया। आइडिया सिंपल है, इन सभी को जोड़ करके एक बड़ा सा पेपर बनाऊंगा, उसके बाद इसको फोल्ड करके एक जाइंट पेपर प्लेन। तो चलो फटाफट से काम स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मेहनत करने के बाद बड़ा वाला पेपर बनके तैयार है। चलो अब इसको प्लेन बनाते हैं। फटाफट से हमने ये वाला काम भी निपटा दिया। अब टाइम था इसको ऊपर ले जाने का। हाँ, ये टूटे हुए पुल के ऊपर पहुंचाने के बाद थोड़ा सा फोटो शूट करता हूँ और अब टाइम है इसको फेंकने का।